ये बंदी कार से आती है और कुछ इस तरह अपने पेंट के सामान को निकाल लेती है और कुछ इस प्रकार अपने पेंट बरस में कलर लगाकर पेंट करना चालू कर देती है। थोड़ा वहां से और थोड़ा यहाँ से कलर हाथों में लेकर इधर से उधर और कुछ इस तरह और कुछ यूं घुमा घुमा कर ये पूरा ही हो गया है। पर आगे देखने से पहले आपके साथ कोई हो या ना हो, पर जब तक आपके ऊपर एक माँ का हाथ है तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। तो आज उस भोली सी माँ के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर देना। साथ ही अपनी प्यारी सी माँ के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना जब ये बन के तैयार हो जाता है। तो ये इतना जबरदस्त एक लक्सरियास कार की पेंटिंग बन जाता है। वाओ।